गाड़ी की आवाज, 108 की आवाज, एम्बुलेंस। एक कुत्ते की आवाज, जो कुत्ते के पत्थर मारते हैं। ये है पापा की आवाज। पापा का बोला पापा। ए पापा आवा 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 पापा आवा। जब पापा बीच रास्ता पे गाड़ी रोक के घर पे जाते तो बेटा क्या बोलता मम्मी से? हाँ बिल्कुल सब रहती है, बेटा को मारते हैं, बेटा कैसे रोता है? बेटा को रोते समय पापा चले जाते हैं, बेटा रोना बंद करता, पापा को किस तरह बताता है? ले ले ले, आवाज मस्त निकाले यार। ये ले लो पापा वाला। आवो पापा आवो। ओ मम्मी पापा आ गया। मुझे समझ में आ गया पापा ही वाला है। थोड़ा इधर आइए, मुँह खोलिए। हाँ फूक मारी फूक। मम्मी को नहीं बुलाना।